मैं अब विदा लेता हूँ मेरे दोस्त। मैं अब विदा लेता हूँ। मैंने एक कविता लिखनी चाही थी, सारी उम्र जिसे तुम पढ़ती रह सकती। उस कविता में महकते हुए धनिये का जिक्र होना था, ईख की सरसराहट का जिक्र होना था। उस कविता में वृक्षों से चूती ओस और बाल्टी में चोए दूध पर गाती झाग का जिक्र होना था। और जो भी कुछ मैंने तुम्हारे जिस्म में देखा, उन सब कुछ का जिक्र होना था। उस कविता में मेरे हाथों की सख्ती को मुस्कुराना था, मेरे जांघों की मछलियों ने तैरना था, और मेरे छाती के बालों की नर्म शॉल में से स्निग्धता की लपटें उठनी थी। उस कविता में तेरे लिए, मेरे लिए और दुनिया के तमाम रिश्तों के लिए बहुत कुछ होना था मेरे दोस्त, लेकिन बहुत ही बेस्वाद है। जिंदगी के सुलझे हुए नक्शे से निपटना, और यदि मैं लिख भी लेता शगुनों से भरी वो कविता, तो उसे वैसे ही दम तोड़ देना था तुम्हें और मुझे छाती पर बिलकते छोड़कर। मेरी दोस्त, कविता बहुत ही निःसत्व हो गई है, जबकि हथियारों के नाखून बुरी तरह बढ़ आए हैं कि अब हर कविता से पहले हथियारों से युद्ध करना जरूरी हो गया है। युद्ध में हर तरह की चीजों को आसान समझ लिया जाता है, अपना या दुश्मन का नाम लिख देने की तरह। और इस स्थिति में मेरे चुंबन को बढ़े होठों की गोलाई को धरती के आकार की उपमा देना, या तेरे कमर के लहरने को समुद्र के सांस लेने से तुलना करना, बड़ा मजाक सा लगता था। सो मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। तुम्हें मेरे आंगन में मेरा बच्चा खिला सकने की तुम्हारी ख्वाहिश और इस युद्ध के समूचेपन को एक ही कतार में खड़ा कर पाना मेरे लिए संभव नहीं हो सका। और अब मैं विदा लेता हूं मेरे दोस्त। हम याद रखेंगे कि दिन में लोहार की भट्टी की तरह तपने वाले अपने गांव के टीले, रात में फूलों की तरह महक उठते हैं, और चांदनी में पगे हुए ईखों के सूखे पत्तों की ढेरों पर लेटकर स्वर्ग को गाली देना बहुत संगीतमय होता है। हाँ, ये हमें याद रखना होगा, क्योंकि दिल की जेबों में जब कुछ नहीं बचता तो याद करना बहुत अच्छा लगता है। और इस
विदाई के पल मैं शुक्रिया करना चाहता हूं उन सभी हसीन चीजों का जो हमारे मिलन पर तंबू की तरह तनती रही, उन आम जगहों का जो हमारे मिलने से हसीन हो गई। मैं शुक्रिया करता हूं अपने सिर पर ठहर जाने वाली तेरी तरह हल्की और गीतों भरी हवा का, जो मेरा दिल लगाए रखती थी तेरे इंतजार में। रास्ते पर उगे उन रेशमी घासों का, जो तेरे लरजती चाल के सामने हमेशा बिछ जाता था। टिंडों से उतरी कपास का, जिन्होंने कभी भी कोई उज्र ना किया और हमेशा मुस्कुराकर हमारे लिए सेज बन गए। गन्नों पर तैनात पिद्दियों का, जिन्होंने आने जाने वालों की हमेशा बनक रखी। जवान हुए गेहूं के उन बालियों का, जो हमें बैठे हुए ना सही लेटे हुए तो ढकती रही। मैं शुक्रगुजार हूं सरसों के उन नन्हे फूलों का, जिन्होंने मुझे अवसर दिया तुम्हारे केशों से पराग केसर झाड़ने का। मैं आदमी हूं और बहुत कुछ छोटा छोटा जोड़कर बना हूं। उन सभी चीजों के लिए जो मुझे बिखर जाने से बचाए रखी, उन सभी का मेरे पास बहुत शुक्राना है और मैं शुक्रिया करना चाहता हूं। प्यार करना बहुत ही सहज है, जैसे कि जुल्म को झेलते हुए खुद को लड़ाई के लिए तैयार करना, या गुप्तवास में लगी गोली से किसी गुफा में पड़े रहकर जख्म के भरने के दिन की कोई कल्पना करे। प्यार करना और लड़ सकना, जीने पर ईमान ले आना मेरे दोस्त, यही होता है। धूप की तरह धरती पर खिल जाना, फिर आलिंगन में आकर सिमट जाना, बारूद की तरह भड़क उठना और चारों दिशाओं में गूंज जाना, जीने का यही सलीका होता है। प्यार करना उन्हें कभी नहीं आएगा जिन्हें जिंदगी ने बनिया बना दिया। अरे जिस्म की बात समझ सकना, खुशी और नफरत में कभी भी लकीर ना खींचना, जिंदगी के इस फैले हुए आकार पर फिदा होना, सहम को चीर कर मिलना और विदा होना, बड़ी शूरवीरता का काम होता है मेरे दोस्त। और
अब मैं विदा लेता हूं। तुम भूल जाना मैंने किस तरह पलकों के भीतर पाल कर तुम्हें जवान किया, कि मेरी नजरों ने क्या कुछ नहीं किया तुम्हारे नक्शों की धार बांधने में, कि मेरे चुंबनों ने कितना खूबसूरत बना दिया तुम्हारा चेहरा, कि मेरे आलिंगन ने तेरा मोम जैसा शरीर किस तरह सांचे में ढाला। ये सब कुछ भूल जाना मेरे दोस्त, सब कुछ, सिवाय इसके कि मुझे जीने की बहुत लालसा थी। मैं गले तक जिंदगी में डूबना चाहता था। मेरे भी हिस्से का जी लेना मेरी दोस्त, मेरे भी हिस्से का जी लेना।